करना है बहुत ही काम, घर करना है बहुत ही काम, तो प्रथम अपने खान पान पर दो ज़्यादा ध्यान। Good morning and welcome back, friends, to another episode of Money Mindset Mastery with Vkas Joshi. Friends, we have been talking of our goals, the steps to reach the goals. This series has been started for change of mindset from restricted mindset to growth mindset, from financial accumulation to financial stability, from understanding our strengths and weaknesses to improve on ourselves, to improve on our weaknesses, to turn the weaknesses into our opportunities towards our self growth, from stagnancy to self growth. So, while addressing these things, I have taken efforts to take out all the possible thought processes which a person may carry without any analysis or without any logical analysis, which will restrict his growth. The thought process which he is allowing it to be growth in his own mind or to be settled in his own mind, which are now restricting him to take any steps towards his personal growth. तो मैंने वो सारी चीज़ें कंसिडर की कि हर आदमी क्या सोच सकता है, क्यों होता है ऐसे, छोटी छोटी बातें, लेकिन हम उसको समझ नहीं आता कि इफेक्ट क्या हो रहा है. And I am addressing those called limiting beliefs. Then I thought that I should be very clear what are the limiting beliefs which I am mentioning about. So I have made an episode on that limiting beliefs also. Why I am addressing those limiting beliefs in such details. Friends, वो छोटी छोटी चीज़ें जो हमने मन में पनपने दी, these are the problematic parts of our life. These are the basic reasons which are restricting you to your growth. Hence, it is pertinent and important also that we address them at the very outset, the first thing. So we started with the limiting beliefs. So also I still insist and I still request all of you that you should have your personal journal in place. That personal journal is for your own development process. ये किसी को बताने वाली चीज़ नहीं है, आपने खुद ने रखना है, उसको इम्प्रूव करना है, रोज आपने सेल्फ रिफ्लेक्शन करना है, नोट डाउन करना है और उसको इम्प्रूवमेंट में डालना है. दैट इज हाउ वी प्रोग्रेस. अगर मुझे पता ही नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूँ या मुझे क्या खामियां हैं या कहाँ मैं गलत हो गया या कहाँ मैं सक्सेसफुल हो गया, तो आई एम नॉट एनालाइजिंग माई ग्रोथ. सो पर्सनल जर्नल बिकम्स द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर ग्रोथ. फ्रेंड्स, इट इज़ नेसेसरी. मैंने खुद ने रखा है, तो मैं चाहूँगा मुझे रिजल्ट्स अच्छे मिले, तो मैं चाहूँगा आप लोगों को भी मिले. So friends, please keep the personal journal. Hence I have dedicated one episode on what is personal journal and why is it so important. And I have been addressing, first of all, the first episode we started with making ourselves self-aware. हम क्या कर रहे हैं? Why are we doing the things? Why have we started this series? This series has been started just with the purpose of improving yourself, of improving your mindset from growth, from restricted mindset towards growth mindset. That is the sole purpose. Growth mindset necessary है friends. It is a necessity. और ये आप खुद ही कर सकते हो, मैं गाइड कर सकता हूँ, करना आपको है. So friends, limiting beliefs, that was one of the important parts, or is one of the important parts, which we have to eradicate. हमें उसे लॉजिकल एंडिंग तक ले जाना है. जो ज़रूरी है उसी के साथ हमको चलना है. बिकॉज बाय लिमिटिंग बिलीव्स यू आर नॉट अलॉटिंग योर प्रॉपर टाइम टुवर्ड्स योर ओन सेल्फ डेवलपमेंट. क्योंकि वहीं पे हमारा ज़्यादा टाइम जा रहा है. योर माइंड सेट इज़ नॉट इट प्रिपेयर्ड. क्यों नहीं प्रिपेयर? क्योंकि वो माइंडसेट अपने मन में धाराएं बना के रख दी होगी, ये नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, वो नहीं कर सकता, हम नहीं कर सकता, मेरे पास टाइम ही नहीं है, मैं इतना एजुकेटेड नहीं हूँ, मैं अमीर नहीं हूँ, मैं गरीब हूँ, मेरे कॉन्टैक्ट्स नहीं है. ये सब जो नहीं है हम पकड़ के बैठे. इज इट रियलिटी? दो फ्रेंड्स, इट इज़ नॉट रियलिटी. वो तुमने धारा बना के रखी है. दैट इज़ वॉट हैज़ टू बी इम्प्रूव्ड ऑन.
Nothing can restrict you from growing. Nothing. Provided you work on your beliefs, not limiting beliefs. You work on your skills, not limiting beliefs कि मेरे पास skills है ही नहीं, क्योंकि बचपन से मैंने सुना तुम ये नहीं कर सकते, तुम्हारे ये बस की बात नहीं है. उन्हीं को तो बंद करके बताना है. वही तो हमारा गोल है. कैसे नहीं कर सकते? सक्सेसफुल तो होना ही है. I am not a person that can give up outsource due to certain challenges. That is what you have to imbibe on. That is what you should move on. That is what will help you to grow. Confidence grow होगा, self development हो जाएगी, growth होगा, then you will be happy, satisfied. Ultimate goal हमारा वही है ना, to be happy and to be satisfied. लेकिन अगर हम लिमिटिंग बिलीफ में रहेंगे तो हम रिपेंट एंड स्टैग्नेंट, विल ऑलवेज बी लिविंग इन स्टोरीज than writing the stories. So the choice is yours, friends. But I will always suggest, and hence I am taking every effort to reach out to you with all the possible limiting beliefs and the remedies that you can apply to improve on yourself, so that you grow. Your mindset changes from restricted mindset to growth mindset, so that you have the financial stability in place, the finance in place. And one of the limiting beliefs today that I will be addressing is eating healthy isn't that important. हम अपने खान पान की तरफ ध्यान नहीं देते थे. चल जाएगा, फास्ट फूड खा रहे हैं, खाना मिला नहीं, टाइम नहीं था मुझे, मैं काम में बहुत व्यस्त था, मैंने क्या खाया मुझे पता नहीं है. Where is it leading to? Health issues. If you are not good in health, is it going to help you? No. How are you? How is it going to help you if you have health issues? Now you will be visiting doctor, you will be under medication, their side effects and loss of time. Hence, goals will be delayed. Hence, fortune will be delayed. Fortune, yes. Goals are your future. Future is your fortune. Now, if you are compromising on your health, you are compromising on your betterment of your future. Hence, health is important. So, poor physical health is nothing to be boasted of, my friends. मेरे को ये सब प्रॉब्लम है, मैं स्ट्रेस बहुत लेता हूँ, मेरे को ये आई एम अनेबल टू कोप अप विद स्ट्रेस, आई एम अनेबल टू कोप अप विद द मेडिकल प्रॉब्लम्स बिकॉज आई एम नॉट टेकिंग केयर ऑफ माई फिजिकल हेल्थ. दैट इज व्हाट यू आर टेलिंग. और उसके साथ आप एक और सेंटेंस ऐड कर देते हो, आई डोंट हैव टाइम टू प्रमोट टू माई फिजिकल हेल्थ. टाइम नहीं है तुम्हारे पास तुम्हारे खुद की हेल्थ देखने के लिए. ये तो सीरियस कंसर्न हो गया ना. तो कौन देखेगा आपके हेल्थ को? देन दैट कम्स, नहीं मेरे को इसने कुछ देना चाहिए, उसने कुछ देना चाहिए. क्यों? लाइफ तुम्हारी है. व्हाई एवरीबॉडी एल्स विल हेल्प यू? यू हैव टू टेक द ओनर्स ऑफ योर ओन लाइफ. अदर्स विल फॉल इन लाइन, आई एश्योर यू दैट. पहले आप अपने तय कर लो कि आपके हेल्थ के लिए आपको क्या चाहिए. Start working on that. I assure you, every other person will be in line with your thoughts and they will help you to improve on your physical health. So eating healthy foods isn't that important. It's a limiting belief that undermines the significance of maintaining a nutrition diet. है ना? अच्छा खान पान रखने का जो हमने सोचा है, तो हम वी आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन दैट. क्यों? अच्छा खान पान से ओवर वेलबींग चाहिए ना. मुझे हेल्थ अच्छी रहेगी तो ही मैं भागदौड़ कर पाऊंगा, तो भी मैं कॉन्सेंट्रेट कर पाऊंगा, तो भी मैं फोकस्ड अप्रोच दे पाऊंगा, तो भी मैं कुछ अचीव कर पाऊंगा. अगर ये सारा करना है तो मेरी हेल्थ अच्छी रखनी ज़रूरी है. नहीं होता है तो क्या? नहीं होता है तो मैं मेडिकेशन पे टाइम दे रहा हूँ, मैं हेल्थ इश्यूज़ में टाइम दे रहा हूँ, उसके साइड इफ़ेक्ट्स पे टाइम दिया जा रहा हूँ. And then I'm exhausted to begin with any of my
वर्क टुवर्ड्स माई सेल्फ डेवलपमेंट, तो वो टाइम तो मेरा गया. हेंस हेल्थ इश्यूज शुड बी reduced. Hence, eating habits should be controlled, should be analyzed, should be monitored. So, ये implications जो है वो अगर आपको निकालने हैं you have to monitor your health, eating habits. जंक फूड्स आपको नहीं खाना चाहिए, ये आमतौर पे सभी लोग बोलते हैं. I will suggest you monitor your eating habits. बहुत बार ऐसा होता है, we don't even require, एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं आपको, we don't even require to have tea, coffee or any such drinks, but we just go by the flow. साथ में लोग बैठे हैं तो कोई बोल रहा है 4 बज गए, चलो चाय पीते हैं, तो चाय पीना जैसे इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट थिंग दैट एट 4 o'clock you have to drink a tea. If you feel कि हाँ मुझे अभी चाय पीनी है, then don't think of the time. Drink a cup of tea. It will help you rejuvenate. But if you are taking tea because it's a tea break and hence you have to take the tea, don't do it, friends. It's of no use. सब लोग ले रहे हैं तो मैं भी साथ में ले रहा हूँ. जबरदस्ती है नहीं, लेकिन तुमने वैसे जबरदस्ती चाय पी ली, जरूरी थी नहीं, तो पी क्यों नहीं मालूम. मॉनिटर द हैबिट्स फ्रेंड्स. ये मैंने एक छोटा सा एग्जांपल बताया चाहे कि अक्सर होता है, ऑफिस गोर्स में तो 100% होता है. टी ब्रेक तो एक सिगरेट लेते हैं, फिर एक चाय पीते हैं, अंदर हम बोलते हैं मेरे को बहुत ऐसा हो रहा है, सिंस मैंने एक सिगरेट ले ली मेरा टेंशन ये हो गया, तो थोड़ा रिलीव हो गया. आई डोंट नो, बिकॉज आई बिलीव एंड आई विल assure you, if you monitor all these things, you will realize that ये important नहीं है तुम्हारे लिए important है तुम्हारी health. And when you start monitoring your health, you will reduce these things automatically, friends. और ये होता है, करके देखिए. शुरू में बहुत तकलीफ होगी, because for years together you have formed a habit. Any habit cannot be changed in a day, but if you change it, it is for your own benefit. और आपको पता नहीं होता कि ये इंस्टेड ऑफ गिविंग सम एनर्जी दे आर टेकिंग अवे योर एनर्जी. आपके एनर्जी लेवल्स कम भी हो सकते हैं अगर आप फैटी फूड्स खा रहे हैं चाय के साथ. इफ यू आर ईटिंग मोर फैटी फूड्स, इफ यू आर ईटिंग मोर जंक फूड, इफ यू आर ईटिंग द फूड्स विच यू आर अनेबल टू डाइजेस्ट. आपने कभी उस पर काम नहीं किया है, लेकिन आपको समझ में ही नहीं आ रहा है कि अरे इस खाने से मेरा प्रॉब्लम होता है, बिकॉज यू आर नॉट मॉनिटर्ड योर ईटिंग हैबिट्स, योर न्यूट्रिशंस. That is what you have to monitor, friends. So they are increasing the chronic diseases. स्ट्रेस लेवल बढ़ गया तो प्रॉब्लम्स आने लग गया अपने आप. डायबिटीज़ आ गया, ब्लड प्रेशर आ गया, स्टमक पेन आ गया, हार्ट अटैक आ गया. टेक एनी डिसीज, it basically starts with the stomach. Then they are restricted, ये मत खाओ, वो मत खाओ. What is all that? The doctor is asking you now to restrict your food. What is he doing? He's monitoring your food. He's monitoring your eating habits. Things which you didn't think that eating healthy food isn't that important. That was your belief. वो तो कुछ भी खाऊंगा तो चल जाएगा. एक उम्र में आपको लगता है कि डाइजेस्ट हो रहा है, डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, वो एक्यूमुलेट हो रहा है और वो बाहर आता है. When you are now working for hours together sitting in a chair without any movement, with the pressure to achieve the goals, to achieve the set goals. तुम्हारे पर्सनल गोल्स है, तुम्हारे पर्सनल प्रॉब्लम्स है, तुम्हारे पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, जिनको आपको नेविगेट करके आपको सक्सेसफुल होना है. अब आपके सामने ये प्रॉब्लम, अभी डॉक्टर आ गया, अब डॉक्टर बोलता है कि नहीं आप तुम ये मत खाओ, यू डोंट ड्रिंक टी, यू डोंट स्मोक, यू डोंट हैव दोज हॉट ड्रिंक्स. ये अभी डॉक्टर बोल रहे तो हम कर ही रहे हैं ना, करेक्ट. Now, since the doctor is working on your health, he is restricting you and he is channelizing your eating habits. Now you are prepared. तो उसके पहले क्यों नहीं? डॉक्टर ने बोला तो चला, तो तुमने अपने सारे मतलब चाय कम कर दी, खाना पीना कम कर दिया, जो भी whatever he says, you are now you are following a heavy diet
डाइट प्लान, आजकल तो ऑनलाइन पे आपको बहुत सारे डाइट प्लान भी मिलते हैं, यू आर पेइंग दैट फॉर दैट डाइट प्लान। ज़रूरी है क्या? मुझे नहीं लगता है। यू आर जस्ट टू मॉनिटर योर ईटिंग हैबिट्स। ज़रूरी है उतना खाना, बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी है उतना ही पानी पीना ज़रूरी है, टू कीप योर सेल्फ हाइड्रेट। यस, इट इज नेसेसरी, दैट डजंट मीन that you go on drinking liters of water. Your body intake should be in proportion. That is what you have to monitor. And hence, because of all these ill habits, the basic thing is affected is your sleep quality. Friends, if you are not having a sound sleep, it is affecting your output. It is affecting your output. सो साउंड स्लीप नहीं है, साउंड स्लीप नहीं है तो अभी फिर से डॉक्टर के पास, नाउ विल गिव यू स्लीपिंग पिल्स। वेयर आर यू मूविंग? जो भगवान ने आपको दिया उसे मेंटेन करने के बजाय अभी मैंने बाकी सब चीज़ें अटेंड कर ली, मैंने डॉक्टर को बुलाया, मेरे स्लीप का प्रॉब्लम हो गया, मैंने उसकी दवाइयाँ ले लिया, अभी मैंने खाना पीने को उसके हिसाब से मैंने चलना चालू किया। करना क्या था? करना इतना ही था कि मुझे अपने सारे कंट्रोल्स में रखने चाहिए, बस उतना ही करना चाहिए। सो eating healthy food should be your priority, because that is in turn helping you in many terms. आपका आउटपुट बढ़ गया, आपके एनर्जी लेवल्स बढ़ गए, बिकॉज यू आर डिफाइंड, यू आपके ईटिंग हैबिट्स आपके डिफाइन कर दिए हैं, द पोर्शंस आर डिफाइंड, यू आर कीपिंग योर सेल्फ हाइड्रेटेड, यू आर हैविंग अ साउंड स्लीप नाउ। सो अभी तो बाकी के प्रॉब्लम्स आपकी जाने चाहिए। हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि आपने काम ही नहीं किया था। अभी करो। स्टार्ट ईटिंग हेल्दी फूड्स फ्रेंड्स, हैव प्लान फूड प्लान। डॉक्टर क्यों चाहिए आपको? आई एम नॉट क्रिटिसाइजिंग एनी डॉक्टर, बट इज इट अ वे टू इम्प्रूव ऑन? अब डॉक्टर बोलेगा तब तुम अपने स्ट्रेस नहीं लोगे, फिर तुम अपना टाइम टेबल बनाओगे, तो तुम अपना खान पान रेगुलराइज करोगे, तब तक नहीं करोगे। That is what I wish to address, friends. Eat healthy foods, because that is helping you to keep your body in line with your goals. अरे तुमको गोल्स अचीव करने हैं, तुमको सेल्फ डेवलप करना है, तुमको फ्यूचर आपका बनाना है, तो हेल्थ अच्छी होनी ज़रूरी है ना। होता है ना कि एट एवरी न्यू ईयर वी प्लान कि अभी मैं जिम जाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। कितने लोग जाते हैं? After say 1 week or so, they are all drained out. Then they go to the gym at their will, not as per planned activity. What are they doing? They are compromising on their physical health. आपकी बॉडी आप जैसे बनाओगे वैसे बनने वाली है। Because if you are ready to eat fatty foods today, you should be ready to be for obesity of tomorrow. पर तुमने ही तो खाया। अब डॉक्टर क्या अलग बोलने वाला है? वो तो वही बोलेगा, बाबा जंक फूड खाया, तुम्हारे प्रॉब्लम्स है और फिर भी तुम ऐसा खाना खा रहे हो, तो यू शुड बी रेडी टू कॉम्प्रोमाइज ऑन योर फ्यूचर। ओह, यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग योर फ्यूचर, यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग योर फॉर्च्यून। दैट इज व्हाट you have to control, because if you are not eating properly, you are changing everything. Sleep change हो गई, digestion change हो गया, digestion process change हो गई, then the bloating starts, then again you have to take the medicines. Eating habits, they have to be regularized. So in the process, जो आपका बना बनाया बॉडी इम्यून सिस्टम भी है, होता है ना। Now if you are affecting that, so every now and then you are eating anything unhealthy foods or which is not able to digest, or maybe you are unable to digest those foods. जैसे हर एक का अलग अलग डाइजेस्ट सिस्टम होता है, तो किसी को डाइजेशन नहीं होता फिर भी आप खाए जा रहे हो, तो क्या होने वाला है आपका? आपकी इम्यून सिस्टम विल गिव अप, वो हाथ ऊपर कर देगी, बाबा तो तू इतना जो कुछ बगैर बोले हमको डिस्टर्ब किए जा रहा है, यू आर नॉट गिविंग अस टू डाइजेस्ट योर फूड। Then you should give your intestine and stomach some time to digest the food. नहीं, मैं अभी दोस्तों के साथ था तो मैं चाय भी पी लिया, मैं फिर से दोस्तों के साथ गया तो मैंने खा भी लिया, तो मैं फिर से दोस्तों के साथ, अरे क्या है?
What is that? That is, you are not giving importance to the intake of the foods. Not only the healthy or unhealthy, it comes later on, but the intake of the foods also you are not monitoring. You have to monitor. You have to eat only if it is required. Your body should also respond. बाबा आपका स्टमक ने डाइजेशन के लिए उसको टाइम तो दो थोड़ा, कि नहीं? You see, I have seen many people after having a heavy dinner, they again go for a walk and again have something. किसी नुक्कड़ पे, गाड़ी पे या स्टॉल पे जाके कुछ खान पान करके फिर से आते हैं. Is it a good habit? I don't think so. Because the digestion period is reduced. कल सुबह फिर से आपको उठ के अपने काम पे जाना है. What are you doing? You are compromising your future. You are compromising your fortune. कल अगर काम पे नहीं गया, तुम्हारे काम नहीं हुआ तो तुम्हारा एक डे गया, तुम्हारा दिन गया, तुम्हारा 24 घंटा गया, तुम्हारा गोल उतना आगे गया. सेल्फ डेवलपमेंट एक दिन आगे चला गया. इज इट अ गुड साइन? नो. व्हाट इज अ गुड साइन? मॉनिटर. बाहर का खाना है खाओ, बट देन लेट इट बी एट दैट पर्टिकुलर टाइम. पूरा हैविंग अ हेवी डिनर, अगेन पीपल गो फॉर अ वॉक एंड हैव सम ब्रंच late in the night, or say in the just beginning of the day, that is 12 बजे 1 बजे सुबह के, तो डाइजेशन कब होगा? सोचा है? दैट इज व्हाट यू हैव टू थिंक ऑफ, दैट इज व्हाट यू हैव टू मॉनिटर फ्रेंड्स. सेल्फ रिफ्लेक्शन में आता है. सो अगर आप यू आर नॉट कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन योर इंटेक, अगेन यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन मेनी ऑफ द थिंग्स. जो न्यूट्रिएंट्स आपको लगने वाले या चलने वाले हैं, आपके बॉडी जिसको रिस्पॉन्ड करती है, वो ना खा के आप ऐसे कुछ चीज़ें खाए जा रहे हो जो आपके हेल्थ के लिए अच्छे नहीं है. व्हाट इज द रिजल्ट? द रिजल्ट इज डिफाइंड. इफ इट इज नॉट एबल, यू आर अनेबल टू डाइजेस्ट, यू विल बी हैविंग इश्यूज विद द डाइजेशन, यू विल बी हैविंग हेल्थ इश्यूज रिलेटेड टू द सेम थिंग्स. विद दैट द वेट पार्ट, आपने अभी देखा होगा जितने भी प्रॉब्लम्स है, दोज आर बिकॉज ऑफ द वेट. पहले आप डॉक्टर के पास चले जाओ, डॉक्टर पहले बोलता आप अपना वेट कम कर लो, अपनी टोन कम कर दीजिए, डाइजेशन कीजिए, टेक सम दीज फूड्स, गो फॉर अ वॉक, डू एक्सरसाइज. दीज आर द नॉर्मल थिंग्स. नाउ इवन टुडे द डॉक्टर्स आर एडवाइजिंग, बिकॉज द टाइम्स हैव चेंज्ड. The people are now working for hours together, sitting on the chair. There is no movement. Digestion कैसे होगा? आपकी बॉडी आपको हेल्प कैसे करेगी? तो यू आर नाउ डिपेंडेंट ऑन एक्सटर्नल सपोर्ट, डॉक्टर. अब वो बोलता है नहीं तुम दिन में 2 बार ही खाओ. नाउ यू आर रेस्ट्रिक्टिंग योर फूड एंड इंटेक. अरे ये तो तुमको पहले करना चाहिए था. दैट इज व्हाट आई एम स्टेटिंग. मॉनिटर योर हैबिट्स, मॉनिटर इंटेक्स, ईट हेल्दी फूड्स. क्योंकि अगर ये नहीं कर रहे हो तो धीरे धीरे अभी नहीं, आई विल नॉट बी एबल टू कोप अप विद द थिंग्स एंड हेंस आई विल बी गिविंग ऑन माई गोल्स. दैट इज व्हाट यू आर रीचिंग. देखा मैंने किस तरह से चेहरा बनाया और मैंने आपको बताया ये होने वाला है फ्रेंड्स. अगर तुम्हारी एनर्जी ही नहीं है, डाइजेशन नहीं हो रहा है, इंटेक कुछ उल्टा सीधा ही हो रहा है, खाने पे कोई नियंत्रण नहीं है, तो क्या होने वाला है? Your physical health will deteriorate. Then will you have the energy to cope up with the things and move on towards the growth की तरफ जाने के लिए एनर्जी बचेगी? नहीं तो आप क्या कहोगे? I don't have the energy and hence I will push on, procrastinate. अभी नहीं कर रहा हूँ, कल देखता हूँ. क्या हो रहा है ये? Compromising on your future. That is equal to compromising on your fortune. अभी मैंने कहा अगर आपने आज फैटी खाना तय किया है तो कल की तैयारी भी आपने कर ली है. टू बी ओबीज, मोटापा, उसकी तैयारी मन में तैयारी कर ली. आप आज अगर फैटी सब कुछ खा रहे हो, अनहेल्दी फूड्स खा रहे हो, तो कल क्या होने वाला है? यू आर एक्सेप्टेड दैट. इज इट ट्रू? डोंट फ्रेंड्स, डोंट एक्सेप्ट सच थिंग्स. इंस्टेड मॉनिटर योर फूड्स. सो ओवरऑल दैट विल बी डिक्रीजिंग योर क्वालिटी ऑफ लाइफ. Overall, you will be moving towards stagnancy. Is it a good thing? No. अगर आपने तय किया है कि चेंज ऑफ माइंडसेट चाहिए मुझे, फ्रॉम रेस्ट्रिक्टेड माइंडसेट टू ग्रोथ माइंडसेट, फ्रॉम फाइनेंशियल एक्यूमुलेशन टू फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फ्रॉम वीकनेसेस टू स्ट्रेंथ्स, तो मुझे ये मॉनिटर करना पड़ेगा.
लेकिन अगर मैं नहीं कर रहा हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ? आई एम कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन माई फ्यूचर. दैट इज यू आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन योर फ्यूचर. You are ready to accept it as a failure. You are ready to compromise your fortune of tomorrow and for today's small unhealthy benefits. That is what I stated. अगर करना है बहुत ही काम, आपने अगर गोल्स रखे हैं, आपको अचीव करने हैं, फ्यूचर देखना है, फ्यूचर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, फ्यूचर फॉर्च्यून करना है, तो अगर करना है बहुत ही काम, तो प्रथम अपने खान पान पर दो ज्यादा ध्यान. That is important, friends. I sign off on this note and we meet again in another episode of Money Mindset Mastery with Vkas Joshi. Till then, bye bye. Enjoy the day, enjoy the life, friends. It is a one time activity. Do